लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। सावधान, 1 से 7 जुलाई तक की ये राज्य होंगे भारी बारिश की चपेट में। दक्षिण पश्चिम मानसून ने समय से लगभग आधे महीने पहले पूरे देश में अपना आगमन दर्ज कर लिया है, जिसके चलते कुछ दिनों से मुंबई, गुजरात, गोवा के साथ साथ दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में भारी बारिश दर्ज की गई। मौसम विभाग ने अनुमान लगाया है कि अगले कुछ दिनों तक कोंकण और गोवा, तटीय कर्नाटक, उत्तरी केरल, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और पश्चिम मध्य प्रदेश में मध्यम से भारी बारिश के साथ सक्रिय रहेगा, जिससे बाढ़ की स्थिति बन सकती है। राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, उत्तराखंड, पूर्वोत्तर भारत, पश्चिम बंगाल, तटीय ओडिशा और विदर्भ पर सामान्य मानसून स्थितियों के साथ हल्की से मध्यम बारिश की उम्मीद है।